નમસ્કાર દર્શક મિત્રો સ્વાગત છે આપનું બુલેટિન ઇન્ડિયાની વિશેષ રજૂઆત ખેતી મારું સ્વાભિમાન અંતર્ગત દર્શક મિત્રો આપણે આજે ચર્ચા કરવાના છે એક એવી શાકભાજીની કે જે આપણા રસોડાનો ખાસ હિસ્સો આપણને જોવા મળતો હોય છે અને પોષક તત્વોથી ભરપૂર દર્શક મિત્રો એને ગિલોડા ગિલોડી ટિંડોરા અલગ અલગ નામથી ઓળખવામાં આવે છે આપણે આજે એની ચર્ચા કરવી છે કે કેટલા પ્રકારની તેની જાત હોય છે તેની રોપણી કેવી રીતે કેવી રીતે કરવી કેટલા અંતરે કરવી તેને આબોહવા કેવી જોઈએ તેને કેવી જમીન અનુકૂળ આવે સાથે જ તેને જે રોગ લાગતો હોય છે તે રોગ અને જીવાણુ થી બચાવી શકાય અને સારો પાક સારી ગુણવત્તા વાળો કેવી રીતે વધુ માત્રામાં લઈ અને ખર્ચ ઓછો અને ખેડૂત આવક વધારે કરી શકે તે માટેનું માર્ગદર્શન મેળવીશું ખેતી નિષ્ણાત ભરતભાઈ રાજપૂત આપણી સાથે જોડાઈ ચૂક્યા છે સ્વાગત છે ભરતભાઈ આપનું ભરતભાઈ આપણે આજે ચર્ચા કરવી છે गिलोड़ी गिलोड़ा टिंडोरा अलग अलग नाम जो पोषक थी भरपूर अलग अलग प्रजाति गिलोड़ा जो है या टिंडोरा जिसको बोलते हैं ये एक बेल सब्जी की श्रेणी में आता है यानी लता श्रेणी की सब्जी में इसको गिना जाता है गुजरात के अंदर अपने सूरत है तापी है नवसारी है वडोदरा खेड़ा अहमदाबाद और जूनागढ़ जिलों में इसको लगाया जाता है और भारत की बात की जाए तो भारत में पश्चिम बंगाल है बिहार है छत्तीसगढ़ है उत्तर प्रदेश है और कर्नाटक राज्य में इसकी खेती की जाती है इसमें जो गिलोड़ा है इसमें फ्लेवोनोइड्स होते हैं एंटी माइक्रोबायल एक्टिविटी होती है और साथ में कैल्शियम है आयरन है फाइबर है विटामिन ए और विटामिन सी पर्याप्त मात्रा में इसमें पाए जाते हैं जो स्वास्थ्य के लिए लाभकारी होते हैं जी जे प्रकार अलग अलग, अलग जे जात जोवा शाकबाजी तरीके जेनो उपयोग करता हुए है प्रजाति के भी एनी रोपणी के करी जो, जो कमर्शियल लेवल पे जो टिंडोरा की किस्में हैं उसमें तीन तीन तरह की किस्में पाई जाती हैं उसमें फर्स्ट है ढोल की प्रकार जिसका आकार ढोलक की तरह आकार होता है यानी बीच में से फुली हुई होती है इसलिए उसको ढोल की प्रकार बोलते हैं और ये है खेड़ा और अहमदाबाद और सौराष्ट्र में बोई जाती है ढोल की प्रकार की जो फसल किस्म है ये खेड़ा अहमदाबाद सौराष्ट्र में होती है दूसरे नंबर पे आती है सूरती काली जो आनंद है बड़ोदरा है पंचमहल है भरूच है नवसारी और सूरत में लगाई जाती है इसके जो फल होते हैं वो लंबे होते हैं पतले होते हैं चमकदार होते हैं और हल्के हरे रंग के होते हैं और सबसे ज्यादा बोई जाने वाली जो फसल है वो सूरती काली फसल है जो टिंडोरा की लंबी जात होती है थर्ड नंबर पे जो आती है इसकी वेराइटी में वो गुजरात नवसारी टिंडोरा है टिंडोरा वन है जो नवसारी एग्रीकल्चर विश्वविद्यालय द्वारा बनाई गई जात है ये किस्म अन्य की तुलना में बत्तीस पॉइंट परसेंट अधिक उत्पादन देती है और इसकी लंबाई सूरती काली से थोड़ी ज्यादा लंबी होती है और ये हाइब्रिड श्रेणी में गिनी जाती है अच्छा आपने करता तो के प्रकार रोपनी करोपनी करोपनी करोपा लाइने रोपणी कर रो, रोपणी तीनों तरीके से की जा सकती है बीज से भी की जाती है दूसरा कलम मतलब तीन से चार फीट के इसके बेल के कटके लिए जाते हैं और जमीन के अंदर दो से तीन नोट जमीन में डाल, रखा जाता है और एक या दो नोट ऊपर रखा जाता है और तीसरा है कि इसके पौधे नर्सरी में तैयार करके इसको यूज में लिया जा सकता है और चौथा जो मेथड है जो आजकल साइंटिफिक तरीके से कर रहे हैं वो इसका टिश्यू कल्चर प्लांट तैयार करके जो अच्छी वेराइटी है उसका कल्चर प्लांट तैयार करके लेब में तैयार करके हार्डनिंग करके जब एक डेढ़ फीट का बेल हो जाता है तो उसको डायरेक्टली आप फील्ड में प्लांट, प्लांटिंग कर सकते हैं। कामी तैयार करोपण कर आ, अंतर इसका अलग अलग है जैसे बुवाई का जो टाइम है दो बाय दो मीटर पे किया जा सकता है दो बाय डेढ़ मीटर पे भी करते हैं कुछ लोग दो तरीके से यदि सीधे बेल द्वारा पौधे लगा रहे तो पौधे ज्यादा खराब हो जाते हैं इसलिए नर्सरी में आप चार बाई छ की पोलिथीन काले बैग में पौधे तैयार करके लगाते तो उसमें रिजल्ट ज्यादा बढ़िया मिलता है जैसे बिना जड़ वाला पौधा आप लगा रहे हैं या उसको डायरेक्ट बेल को लगा रहे हैं तो इसके जो फल आने का जो टाइम पीरियड होता है वो तीन से तीन महीने के बाद वो प्रोडक्शन चालू करता है जबकि जो नर्सरी में तैयार जो पौधे होते हैं જમીન કેવા પ્રકારની જરૂરી ખાતર કેવા પ્રકારનું જરૂરી જેના કારણે તેને આવનારા સમયમાં એટલે કે જ્યારે તેનો વિકાસ થશે એ વખતે એને ફૂગ ફંગસ કે કોઈ પણ જાતના કીટક જે લાગતા હોય છે જીવાત લાગતી હોય છે એનાથી બચાવી શકાય શરૂઆતના તબક્કે जैसे अनुकूल जलवायु और मिट्टी के संदर्भ में अपन बात कर रहे हैं तो जो मिट्टी है वो कार्बन बलुई दोमट मिट्टी में टिंडोरा का उत्पादन अच्छा मिलता है और मिट्टी का जो पीएच है वो साढ़े छह से साढ़े सात के बीच में हो तो प्रोडक्शन अच्छा मिलेगा इसमें और इसके अलावा पौधे को गर्म और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है बारिश के मौसम में ये सौ से एक तो सेंटीमीटर वर्षा इनफ होती है इसके लिए और टेम्परेचर को देखा जाए तो 30 डिग्री से 35 डिग्री तापमान पर अच्छा उत्पादन ये देती है खातर आपने जो बात करिए तो वी वक्त खातर केवा प्रकार जरूरी ऑर्गेनिक पद्धति अत्या चाली रही है मार्केट में ऑर्गेनिक डिमांड जी जी खातर में दे, देखा जाए तो प्लांटिंग करते वक्त जब आप दो बाई दो मीटर पे गड्ढा बना रहे हैं तो प्लांटिंग कर लगाते वक्त उसमें आप वर्मी कम्पोज दे सकते हैं वर्मी कंपोज़ के अलावा जो पो, आ, पो है हुआ या फर्टिलाइजर है छाया खातर है वो आप 500 ग्राम पर खड्डे में डाल सकते हैं साथ के साथ में 50 ग्राम डीएपी यूज में लिया जा सकता है और पूरे फसल चक्र में लगभग 40 से 60 केजी फास्फोरस की जरूरत होती है एक एकड़ में और 60 से 80 केजी

खातर तेने आपवु जरूरी के जेना थी गुणवत्ता सारी ले सकाय यदि अपन ड्रिप सिस्टम में गिलोड़ा की खेती कर रहे हैं हुँ. तो उसके अंदर ड्रिप सिस्टम में आप वाटर सोल्यूबल फर्टिलाइजर यूज में ले, ले सकते हैं लगाने के 15 से 20 दिन बाद आप उन्नीस उन्नीस फर्टिलाइजर दो किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप यूज में लिया जा सकता है ड्रिप में छोड़ सकते हैं और हर पंद्रह दिन में जब तक इसकी हाइट बेल की हाइट पांच से सात फीट की नहीं हो जाए तब तक आपको उन्नीस उन्नीस फर्टिलाइजर पंद्रह पंद्रह दिन के इं, इंटरवल में देना है जैसे इसमें फ्लावरिंग स्टेज आती है आने का स्टेज होता है जो चालीस से पैतालीस दिन में फ्लावरिंग स्टेज आ जाती है इसमें उस समय आप इसमें बारह इकसठ यूज में ले सकते हैं वो भी दो किलो एकड़ के हिसाब से हर पंद्रह दिन के अंतराल में आप यूज ले सकते हैं जब फ्रूट बनने लगे फ्रूटिंग इनिशियल स्टेज होती है तब इसमें जीरो बाउंड चौतीस का यूज लिया जाता है और फ्रूटिंग तोड़ने के तोड़ने का टाइम जब आता है या मेच्यूरेशन पीरियड होता है तब जीरो जीरो पचास का यूज लिया जाता है चारा। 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 अच्छा हमें निंदामण की आपने बात करी निंदामण निंदामण है आंतरखेड़ है कि आने मुख्य पाक तरीके लेव के पीछे आंतरपाक तरीके लेव आनी बीजों कोई पाक लई शकाय के क्या वैसे इसको अं, पार्क में आप बेल वाली सब्जियां ले सकते हैं दूसरी ज्यादा सब्जियां इसमें शोर्ट टर्म पीरियड की बेल वाली जो सब्जियां होती है पत्ते वाली सब्जियां जैसे पालक है ये है दूसरे वो ले सकते हैं वो छ फीट के डिस्टेंस के अंदर बाकी दूसरा अंतर पार्क में इसमें लिया नहीं जा सकता है ज्यादा टाइम के लिए नहीं लिया जा सकता है અચ્છા એને જે જીવાત લાગતી હોય છે જે રોગ લાગતા હોય છે પાંદડા ઉપર પણ આપણને જીવાત જોવા મળતી હોય છે ત્યારે ફળ તૈયાર થઈ જાય ત્યારે એના ઉપર પણ કીટક લાગતા હોય છે ફૂદી કહીએ બગ કહીએ જે વાળી જીવાત તેને લાગતી હોય છે તો તેના બચાવ માટે આપણે શરૂઆત એવું કોઈ ખાતર નાખી શકીએ કે આ વસ્તુ ના થાય અથવા તો પછી ફળ પાકે એ વખતે જ આ પ્રકારની બીમારી લાગતી હોય છે બીમારી લાગવાનો તબક્કો જે સ્ટેજ છે એ કયા સ્ટેજમાં બીમારી લાગવાની શક્યતા વધારે અને એના નિવારણ માટે શું કરવું જોઈએ इसमें हरेक अलग अलग स्टेज पे अलग अलग, अलग ट्रीटमेंट होता है जैसे इनिशियल स्टेज में जब प्लांट आप प्लांटिंग कर रहे हैं तो फंगस की और फंगस फूग लगने की संभावना होती है फंगस लगने की तो उस समय जब प्लांटिंग कर रहे हैं तो प्लांटिंग करने के दूसरे दिन आप इसमें फूग नाशक जैसे सीओसी पाउडर होता है और रूट डेवलपमेंट के लिए जो ह्यूमिक एसिड यूज में लिया जाता है और बैक्टीरिया को कंट्रोल करने के लिए स्टेप्ट्रोसाइक् 200 लीटर पानी में 500 ग्राम फुगनाशक नाशक सीओसी या मेनोजे 500 ग्राम ह्यूमिक एसिड और 6 ग्राम स्टेपाइक्न 200 लीटर पानी में डाल के इसका ड्रेंचिंग किया जा सकता है तो पहले स्टेज में फंगस का कंट्रोल होगा फिर जैसे इसका ग्रोथ होता है तो जैसे लिफ माइनर है या फिर चूसिया टाइप की कोई भी बीमारी है तो चूसिया का अटैक है तो उसमें हरे एक ये इंसेक्टिसाइड यूज में लिया जा सकता है प्रोफेनोफोस है ये दूसरा जैसे इमिडा है इमिडा यूज में लिया जा सकता है प्राइड करके पाउडर आता है एक तारा आता है एक तारा पांच ग्राम पर लीटर यूज में लिया जा सकता है प्राइड पांच ग्राम यूज लिया जा सकता है तो वो आप पंप में डाल के ऊपर स्प्रे कर सकते हैं और दूसरा जैसे कुछ भी फ्रूटिंग के टाइम फल मक्खी का इसमें इफेक्ट रहता है जब फ्रूट सेट होते हैं तो फल मक्की के लिए ए, एक तो जो ट्रेप आते हैं फ, फल मक्खी ट्रेप आते हैं वो ट्रेप लगा सकते हैं आप पर एकड़ में कुछ पांच से सात ट्रेप लगाए जाते हैं वो ट्रेप जगह जगह ट्रेप लगा के फल मक्खी को कंट्रोल किया जा सकता है येलो स्टिकिंग स्टिकर्स आते हैं वो स्टिकर आप फील्ड में लगा के फल मक्खी को कंट्रोल किया जा सकता है अच्छा भी कोई जीवात फंगस लगवाने कोई शक्यता शो करविए फंगस के लिए आप 50 ग्राम पर 15 लीटर में डाल के मैनकोजेब या, या स्ट्रेप्टोसाइकल ये सारा 50 ग्राम इसका माप रहता है 50 ग्राम पंपे डाल के ऊपर स्प्रे ले सकते हैं सिस्टमेटिक फंगीसाइड मार्केट में बहुत सारा उपलब्ध है उसको यूज में लिया जा सकता है ऑर्गेनिक फंगिसाइड कह कि रासायनिक फंगिसाइड ये ये रासायनिक है ऑर्गेनिक में आपको जाना है तो इसमें ऑर्गेनिक के अंदर नीम ऑयल आता है जो पेस्टिसाइड में आता है वो तो फंगस को भी कंट्रोल करता है ये भी करता है पेस्टिसाइड पेस्टिसाइड का, का काम भी करता है दूसरा इनिशियल स्टेज में ये अपने ट्राइकोडर्मा विरीडी करके आता है ये ऑर्गेनिक आता है उसको यूज में को आप आप जब भी प्लांटिंग कर रहे हैं हैं तब उसको दिया जाता है फॉर्म में आप दे सकते हैं, तो लॉन्ग टाइम ट्राइको करीम खोल सरसों मगफली खोल के उत्पादन सारू ले गुणवत्ता सारी लेवा जब आप प्लांटिंग कर रहे हैं प्लांटिंग के टाइम आप नीम केक का यूज ले सकते हैं अरंडी खोल यूज में लिया जा सकता है नेम, नेम केक से क्या कि इंसेक्ट पेस्टिसाइड फंजिसाइड और सभी कंट्रोल होता है मैक्सिमम वेजिटेबल जितने भी हैं बेड पे लगा रहे हैं या या इनिशियल उसको प्लांट को खुराक दे रहे हैं तो उसमें नेम केक का यूज लेना चाहिए जिससे फसल को नाइट्रोजन भी मिलता है साथ साथ में वो इंसेक्ट से उसको बचा के भी रखता है अच्छा पीएत व्यवस्था केवा प्रकारे करवी જોઈએ તમે વાત કરી કે ટપક સિંચાઈ પદ્ધતિનો આપણે ઉપયોગ થાય તો વધારે સારું પરંતુ કોઈ એવા ખેડૂત હોય કે જે ટપક સિંચાઈ अफोर्ड ના કરી શકતા હોય તો એ લોકોએ બીજો ઓપ્શન તરીકે શું વિચારવું જોઈએ इसमें કે કે જેસે જો પ્લાન્ટ હે उसको બેડ કે ઉપર લગાની જોઈએ અને ઉસકે સાથ મે એક નિક बनानी જોઈએ પાણી દેને કે લિયે નિક સિસ્ટમ સે પાણી દેના જોઈએ ઓર પાણી જેસે ગરમી કા મોસમ હે તો 3 સે 4 વીક મે 3 4 દિન મે એક બાર પાણી દેના હે गर्मी के मौसम में और बारिश का मौसम है तो उसका भेज में, मेंटेन करना जरूरी होता है भेज देख के उसको आगे आप कर सकते हैं भेज करके रखना है ओके okay. तो साथ कह सके के पेलो भेज संग्रही सके वस्तु नो आपने उपयोग कर सकिए हाँ इसमें जैसे जो मिट्टी का सिलेक्शन है वो उस साइड से होना चाहिए कि उसमें पानी भरा हुआ नहीं रहे बारिश के मौसम में ज्यादा पानी भर जाएगा खेत में तो उसके निकास की व्यवस्था होनी चाहिए पानी को बाहर निकलने की व्यवस्था होनी चाहिए बाकी क्या कि बेल प्रजाति की कोई भी क्रोप है वो पानी भरा रहेगा तो पीला पड़ के वो उसमें सुखा रहा जाएगा फूक आ जाएगा फंगस लगेगा उसमें को, को, तो पूरा प्लांट खराब हो जाए संग्रह शक्ति कुछ भी केमिकल कुछ हो तो उसमें यूज में लिया जा सकता है कोकोपीट कोकोपीट इनिशियल स्टेज में लगाते वक्त तो कोकोपीट यूज में लिया जाता है बाद में, में फील्ड में लगाने के बाद में कोकोपीट की जरूरत नहीं पड़ती ओके अच्छा अबे आपने भेज मेंटेन करने, करने के लिए आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर जितना ज्यादा हो उतना खेत में यूज लेंगे उतना खेत में आपका कार्बन सोर्स रहेगा भेज मेंटेन रहेगा अच्छा मल्चिंग जरूर पड़ती हो अच्छा पाक ने खास काफी फार्मर मल्चिंग पे करते हैं मल्चिंग से दो तीन फायदे होते हैं कि एक तो इसमें इंसेक्ट का प्रॉब्लम नहीं आता है और दूसरा कि इसमें आपको हरबी साइड डालने की जरूरत नहीं क्योंकि वो पूरा इसको घास को उगने नहीं देता है मल्चिंग लगा दिया घास को उगने नहीं देगा बेज को मेंटेन रखेगा पानी का बचाव होगा लेबर खर्च कम आएगा काफी चीजें मल्चिंग कंट्रोल में करती है और मल्चिंग से काफी फायदे हैं किसानों को જે પાકની જ્યારે પાકતી અવસ્થા થાય છે જ્યારે લર્નીનો સમય આવે છે એ વખતે ખાસ કરીને શું ધ્યાન રાખવું જોઈએ અને ખર્જો આપણે ખેડૂતોને કહીએ કે આ પાકની અંદર એકર દીઠ કેટલો ખર્જો પડી શકે અ એક જબ ભી આપકો તોડના હે ઉસકે 2 ya 3 din પેલે આપકો પાણી બંધ કર દેના હે પાણી બંધ કરકે આપ ઉસકો તોડીએ ઓર ફિર જેસે આપકા સૂટ નિકલ જાતા હે तो उसके बाद आप पानी चालू कर सकते हैं okay. वीक में आप ये ऐसी फसल है वीक में दो बार आप तोड़ सकते हैं ओके okay. okay. और कंटिन्यू एक साल तक इसका यानी आफ्टर 45 या 46 डेज बाद आप इसका तो, इसमें फ्रूटिंग तोड़ना चालू कर सकते हैं okay. और इसका लगभग खर्च मेरे हिसाब से लगभग पचास हजार के आसपास एकड़ का खर्च होगा अंदाजित खर्च और आवक इसका जो है पर क्विंटल में देखा जाए तो दो से ढाई क्विंटल का वीणी आराम से निकलता है से चार लाख का जी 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 जी, जी।, जी। तीन से लाख की आवक आराम से फार्मर एक एकड़ में ले सकता है तो और देखे। इसके स्वास्थ्य से रिलेटेड काफी फायदे हैं हुँ, हुँ। इसमें काफी सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं इसमें विटामिन और मिनरल्स वि काफी अच्छा स्ट्रोत है इसमें इसमें 100 ग्राम की मात्रा में विटामिन बी 2 लगभग लग 0.05 मिलीग्राम होता है और वो 1.6 ग्राम फाइबर इसमें होता है 100 ग्राम में और 1.4 ग्राम आयरन होता है 40 मिलीग्राम कैल्शियम होता है 0.07 मिलीग्राम विटामिन बी 1 होता है और ये जो है आपको मोटापा घटाने दिल की बीमारी को कंट्रोल करने ब्लड शुगर को कंट्रोल करने पेट से जुड़ी समस्याएं जितनी भी है उसको कंट्रोल करता है इसके अलावा ये कैंसर जैसी बीमारियों के सामने भी इसका अच्छा असर है किडनी स्टोन को भी कंट्रोल करता है किडनी स्टोन निकालने में सहायता करता है नर्वस सिस्टम को अच्छा मेंटेन करता है डिप्रेशन में थकान में और डायबिटीज और पाचन को दुरुस्त करना और वजन घटाने के साथ साथ ये काफी चीजों में ये लाभकारी माना गया है यानी शरीर के लिए काफी स्वास्थ्यवर्धक ये सब्जी है जिसका यूज सभी लोगों को करना चाहिए इसके कुछ नेगेटिव भी फायदे हैं, यानी किन लोगों को यूज नहीं लेना चाहिए okay. वो भी है जैसे जिनको सर्जरी करानी है तो उनको दो दो वीक पहले इस सब्जी को बंद कर देना चाहिए यदि वो खाते हैं तो सर्जरी वाले पेशेंट को दो वीक पहले सब्जी बंद करना चाहिए okay. दूसरा जैसे जो गर्भवती महिलाएं हैं और जो बच्चे को स्तनपान करवाती है उनको इसका सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि बाकी सभी लोग इसको खा सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है और ये स्वास्थ्य के लिए अच्छी सब्जी जी एटे कही सकिए कि रोकड़ियों पाक के गमे तेरे जे प्रकार अमुक दिवस पीने छटनी कर बजार में बेचवामा आवे जेथी खेड़ूत ने रोकड़ा पैसा मळी जाए मार्केट नी अंदर रोक ये है कैश क्रॉप के रूप में ये जानी जाती है कैश क्रॉप जी जी एक बेल ऊपर आपने कितना समय सुधी त्यानो पाक ले सकिए ये एक साल तक आप इसका ऐसे तो आप चार साल पांच साल तक बेल से पाक ले सकते हैं रेगुलर में हम्म लेकिन हर साल जब आपका इसका पाक हो जाता कम हो जाता तो फिर उसको कटिंग कर देते हैं ऊपर से ओके okay. प्रूनिंग साथे करू जरूरी जी जी प्रूनिंग साथ साथ प्रूनिंग करना पड़ता है जैसे एक साल का बेल हो गया उसमें जब प्रोडक्शन कम हो गया तो उसको नीचे से कट कर देते पूरे बेल को दो okay. तीन फीट छोड़ के ऊपर से कट कर देते तो उसे नीचे से नई नई ब्रांचेज निकलती है और नई ब्रांचेज से नया प्रोडक्शन ज्यादा प्रोडक्शन आता है हुँ. जो नेक्स्ट ईयर के लिए वो ज्यादा प्रोडक्शन आपको देख लेके અચ્છા જમીન ની આપણે વાત કરીએ અને સાથે પાણીની વાત કરીએ તો ક્ષાર વાળી જે જમીન હોય અથવા તો ક્ષારયુક્ત પાણી હોય તો એ નુકસાન કરી શકે અને કેવા પ્રકારનું પાણી વધારે સારું આના માટે આ પાક માટે એમના માટે એકચુઅલ મેં તો વધારે ટીડીએસ વાળું પાણી ઉપયુક્ત નથી જો નોર્મલ આપણે હરેક સબ્જી કે પાણી યુઝ હોતા હે સાડે ચારસો થી પાંચસો ટીડીએસ કાઉસ આરામસે હોય और जमीन है वो जमीन इसमें जो पीएच है जमीन का वो 6.5 या 6 के बराबर पीएच हो और 7.5 से 8 पीएच तक भी ये ग्रो करेगा ओके એટલે આપણે એક પ્રકારે કહી શકીએ કે એસિડિક એનએ નથી જેટું વધારે હા જમીનમાં એસિડ લેવલ ઓછું હોય તો કમાનની અંદર જી જી કોઈ ભી ક્રોપ હે વો ના જ્યાદા એસિડિક મે ग्रो કરેગા ના ના જ્યાદા શારીયે મે ગ્રુ કરેગા વો જો ઉદાસીન पीएच છે اس کے بیچ کا જો ઉપર نیچے ہوتا ہے اس پہ وہ આસાની سے اچھا ગ્રુથ કરતા હૈ હમ اچھا આપણે લાકડાની રાખ અને બીજી કોઈ આપણે છાણાની રાખ જેનો પણ આપણે ફંગિસાઈડ તરીકે ઉપયોગ કરતા હૈ છે એનો ઉપયોગ પણ કરી શકાય આમાં આ એ જે ફંગિસાઈડ ઓર એ જે કાર્બન સોર્સસ કા યુઝ હોતા હૈ ઓકે એના થી ફાયદો શું થાય ખાસ કરીને इसमें कार्बन की मात्रा ज्यादा होती है तो कार्बन की मात्रा ज्यादा होगी तो फसल को मजबूती आएगी और उसमें रोग रोग प्रतिरोधक क्षमता वो मजबूत होगा फोटोसिंथेसिस प्रोसेस बढ़ेगा जी अल्कलाइन वारे जरूरी जमीन में <laughs> नहीं जमीन जो है जमीन आपका जो पीएच है साढ़े और छ और साढ़े सात आठ के का होना चाहिए ओके अच्छा कया पाक पक्षी आप पाक खेती में फसल चक्र चलना जरूरी है फसल चक्र मतलब आप जैसे एक कोई भी क्रॉप कर रहे हैं तो उसका रोटेशन पीरियड करते रहना चाहिए आपको जैसे एक साल आपने जो फसल ली उसके बाद उसमें दूसरी फसल बीच में लेना जरूरी है तो उससे जो जमीन के जो बैक्टीरिया होते हैं जो पॉजिटिव बैक्टीरिया होते हैं उनका रोटेशन होता रहता है और खेती में जो आ, ए, कुछ क्रॉप जैसे એના પત્તા ઉપરથી એના લક્ષણો ખબર પડતી હોય છે કે આ વેલ ને કેવી પ્રકારની બીમારી લાગે છે તો એને આઈડેન્ટિફાઈ કેવી રીતે કરવી કેવી નિશાની એની અને એને દૂર કરવા માટેનો ઉપાય શું इसमें जो पत्तों पे मैक्सिमम जो पत्तों पे होता है एक तो चूसिया का इफेक्ट होता है वो सर्दी के मौसम में या कुछ स्पेसिफिक तो अप डाउन वातावरण होता है तो उसमें चूसिया सफेद मक्खी है चूसिया है इनका इफेक्ट होता है इससे पत्ती कोकड़ा जाती है पत्ती पत्ती में पत्ती के नीचे की सतह पे ये अटैक करते हैं और वो पत्ती पत्ती को पूरा कोकड़ा उसका जो उसमें रस जो भी होता है उसको ये चूस लेते हैं उससे पत्ती में जै, कोकड़ा जैसी स्थिति पैदा हो जाती है तो उसके पहले उस उसपे चूसिया पे कंट्रोल करना पड़ता है और तो दूसरा स्पाइडर का भी इफेक्ट आता है कभी कभी कुछ जो स्पाइडर अपने जाले बना लेती है उसकी वजह से पत्ती के नीचे उनको भी कंट्रोल करने के लिए पेस्टिसाइड यूज में ले सकते हैं थर्ड इसमें जो है फंजिसाइड का इफेक्ट आता है पत्तियों पे पाउड व्हाइट पाउडर की तरह ऊपर पत्तियों पे नजर आएगा आपको या पत्ती येलो पड़ जाएगी

ड्राई करके जब ऑफ सीजन जब आपको गिलोरी की सीजन नहीं होती है तब उसका उसको पानी में डाल के एक डेढ़ घंटे पहले आप उसको पानी में डाल दो फिर उसका सब्जी आप तैयार कर सकते हैं और दूसरा उसको कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में काफी यूज है उसमें अच्छा जो स्किन स्किन से रिलेटेड जो इंडस्ट्री प्रोडक्ट बनाती है उसमें गिलोरी का यूज होता है ओके okay, मल्टीपल अपने आयुर्वेदिक रीते जो है तो मानव शरीर અનેક રોગોની સામે રક્ષણ આપે છે તો કોસ્મેટિકની અંદર પણ એનો ઉપયોગ કરી શકાય છે ખૂબ ખૂબ આભાર ભરતભાઈ આપ અમારી સાથે જોડાયા અને સમગ્ર માહિતી આપી જે આપણે વાત કરીએ અલગ અલગ જેને આપણે જાણતા હોઈએ રસોડામાં ચોક્કસથી દરેક રસોડાની અંદર જોવા મળે છે અમુક લોકોને એનો ટેસ્ટ નથી અનુકૂળ આવતો પણ અમુક લોકો જે છે તેનો ઉપયોગ વધારે કરતા હોય છે ને ખાલી એની સબ્જી ખાતા હોય છે ત્યારે ભરતભાઈ આપણને જણાવ્યું કે ઘણી બધી એવી બીમારીઓ છે કે જે બીમારીઓની સામે આ શાકભાજી છે તે આપણને રક્ષણ આપે છે અને રોકડીયા પાક તરીકે ગણાતો કારણ કે એક વર્ષ સુધી અને જો વધારે સારી રીતે તેની માવજત કરવામાં આવે તો ચાર વર્ષ સુધી ખેડૂત ભાઈ એનો ક્રોપ લઈ શકે છે અને ખર્ચો ઓછો કરી ઘટાડી અને સામે તેમની આવક વધી શકે છે તો દર્શક મિત્રો વિષય અંતર્ગત હતી આજની ચર્ચા ફરી મળીશું નવા વિષય સાથે ત્યાં સુધી મને આપશો રજા આપ જોતા રહો બુલેટિન ઇન્ડિયા ભરોસો ગુજરાતનો નમસ્કાર